भाई प्लम्बर का काम भी कर लेते हो क्या? हाँ भैया हम ही प्लम्बर ने, बताओ। आ जाओ यार, एक बार मेरा भी काम कर दो यार। आ जाओ यार, ठीक कर देंगे, चलो। चलो आ जाओ। चलो। आ जाओ भैया। हाँ भैया दिखाओ क्या है। देखो भैया, वो देख रहे हो नाली? जो 5 रुपए गए यार, में निकाल दो यार। अरे भाई, अरे भाई निकाल दो यार, निकाल दो यार। इसमें खर्चा लग जाएगा 200 रुपये। 200 रुपए लगेंगे, ले लेना 200 रुपए यार। 5 सिक्का तो निकालो तुम पहले। ये तुम ही निकाल लेते यार। चलो ठीक है। अरे ला 200 रुपये लाओ।